हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं सूर्या भाई और यह वीडियो आप सूर्या सपोर्ट चैनल पर देख रहे हैं। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वाइब्रेट इन साइलेंट मोड। ठीक है, इस सेटिंग से होता है क्या है कि यदि आप अपने मोबाइल को साइलेंट कर देते हैं, साइलेंट कर देंगे तो आपका जो है रिंग नहीं बजेगा, जिससे कि आवाज़ आता है ना, साउंड नहीं बजेगा, केवल आपका फ़ोन जो है वाइब्रेट करेगा। तो इस ये सेटिंग से ये होता है। जो बैक आकर दिखा रहा हूँ आपको किस तरह से इस सेटिंग में आपको आना है। बैक आ जाने के बाद आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा सेटिंग का ऑप्शन। ठीक है, आपको मोबाइल स्क्रीन पे सेटिंग का ऑप्शन नजर आ रहा होगा। यदि यहीं पे ना हो तो आप अंदर से भी खुद देख सकते हैं, जहाँ पे सेटिंग हो उसको सेटिंग को आपको ओपन कर लेना है। मैं सेटिंग को ओपन कर ले रहा हूँ। ओपन कर लेने के बाद आपको नीचे आना है। ठीक है, नीचे आ जाएंगे और यहाँ पे आपको नजर आ जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन। ठीक है, यहाँ पे आपको नजर आ जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इसको आपको ओपन कर लेना है। मैं इसको ओपन कर ले रहा हूँ। ओपन कर लेने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आ जाएंगे तो आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा वाइब्रेट इन साइलेंट मोड। ठीक है, इसको आपको ऑन कर लेना है। यदि इसको ऑन कर लेते हैं तो आपका जो है अपने मोबाइल को साइलेंट में रख कर भी पता लगा सकते हैं कि हाँ आपका कोई कॉल आया है नहीं आया। तो ये इसको ऑन कर लेंगे और आपका जो कोई बंदा कोई कॉल करेगा आपके पास तो कॉल इसका जो साउंड है साउंड नहीं सुनाई देगा, केवल सिर्फ आपका मोबाइल जो है वो वाइब्रेट करेगा। तो मैं आशा करता हूँ आप वीडियो को अच्छी तरह समझ गए होंगे। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, एंड यदि चैनल पर नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद,